Question number 21. Manoj sells 26 packets of 6 mangoes each and is left with 430 mangoes. How many mangoes did Manoj have at first? So, सबसे पहले हम 26 multiplied by 6 करेंगे. Find करने के लिए कि उसने कितने mangoes sell करे. फिर हम उसमें 430 add कर देंगे. So, this is equal to 156. Now, 156 plus 430 is equal to 586. So, option A is the correct option. Question number 22. Weight of rice is 21 kg more than the weight of wheat. If wheat weighs 79 kg, then what is the weight of rice? So, ab ye find karne ke liye rice kya weight hai, hum 79 plus 21 karenge. Is equal to 100. So option A, 100 kg is the correct option. Question number 23. Priyanka buys 21 cupcakes for her friend every day. How many cupcakes does she buy in the month of December? सबसे पहले हमें multiply करना होगा. अब December में कितने days होते हैं? 31. So, 21 multiplied by 31 करेंगे, which is equal to 651. So, option C is the correct option. Question number 24. Sohan has two baskets full of some number tokens. He likes the numbers that are in red basket. Which of the following numbers formed by using the given basket numbers will he like the most? So, ab blue basket, usko pasand hai, red basket. He likes the red basket. So, ab red basket mein kaun se numbers aa rahe hai? 6, 5, 9 aur 2. Ab inse kaun sa number form hota hai? Hum options check karte hain. 8, 8 yahan kahi nahi hai. So, option A nahi hoga. Ab option B, 6. 5 hai, 2 hai, 9 hai. So, option B is the correct option. Question number 25. If the room temperature is 7 degrees Celsius, less than the difference between the temperatures shown A on thermometers A and B, then what is the room temperature? So, ab thermometer A mein show ho raha hai 55 degree Celsius और thermometer B में शो हो रहा है 45 degree Celsius. So, अब हम subtract करेंगे, which is equal to 10. अब 10 में से हमें 7 भी subtract करना होगा. क्या दे रखा है? Which is equal to 3 degree Celsius. So, option A is the correct option. Question number 26. There were 1010 pastries in a shop. Of these, 175 were butterscotch pastries, 240 were chocolate, and the rest were pineapple. What fraction of pastries were pineapple in the shop? So, सबसे पहले हम 175 और 240 को add करेंगे, which is equal to 415. अब हम 1010 में से 415 को subtract करेंगे, which is equal to 595. Means 595 थी pineapple pastry. So option D is the correct option. Question number 27. Varnika planted some plants in a garden. In some rows, if number of plants in the row is same as the number of rows, then which of the following options will represent the total number of plants? So, main aapko iska ek example batati hoon. Jaise 3 plants hai ek row mein, so aise 3 rows hongi. So, मतलब number of rows
मतलब एक रो में जितने प्लांट्स और नंबर ऑफ कॉलम्स सेम होंगे, तो हमें टोटल फाइंड करने के लिए इन दोनों को मल्टीप्लाई करना होगा, तो हमें आंसर मिल जाएगा 9। और टोटल इसमें 9 प्लांट्स ही है, तो हमने दो सेम डिजिट को मल्टीप्लाई करा तो हमें टोटल मिल गया। तो अब दो सेम डिजिट को मल्टीप्लाई करने का इन चारों ऑप्शन में से किस में रखा है? ऑप्शन ए में। सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन, 9 मल्टीप्लाइड बाय 9। क्वेश्चन नंबर 2846, स्टूडेंट्स फ्रॉम क्लास थर्ड कॉन्ट्रीब्यूटेड 2530 रुपीज फॉर दिवाली पार्टी, हाउ मच मनी डिड वन स्टूडेंट कॉन्ट्रीब्यूट? इफ ईच स्टूडेंट कॉन्ट्रीब्यूट इक्वल अमाउंट, सो अब हमें इसे डिवाइड करना होगा 2530 डिवाइडेड बाय 46 विच इज इक्वल टू 55। सो इसका होगा ऑप्शन सी करेक्ट, रुपीज 55। क्वेश्चन नंबर 29, अ शॉपकीपर मेड 5 लीटर 345 ml ऑफ टोमेटो केचप ऑन संडे एंड 4 लीटर 645 ml ऑन मंडे, हाउ मच टोमेटो केचप डिड ही मेक इन 2 डेज? सब हमें इन दोनों को ऐड करना होगा, 5 लीटर 345 ml प्लस 4 लीटर 645 ml, विच इज इक्वल टू, मैं यहाँ आंसर लिख रही हूँ, 9 लीटर 990 ml। सो इसका होगा ऑप्शन डी, सो ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। सो फ्रेंड्स, इसमें आप मिलीलीटर को मिलीलीटर से और लीटर को लीटर से ही ऐड करें। मैंने यहाँ ऐसे लिखा है, आप इसे ऐसे नीचे एक के नीचे एक करके लिखे, जिससे आप लीटर में लीटर और मिलीलीटर में मिलीलीटर ऐड कर। सो ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 30, अरमान बॉट 3 आइटम्स शो हियर, व्हाट वाज द टोटल कॉस्ट ऑफ दीज 3 आइटम्स? शर्ट 20 रुपीज का, फिर बुक 10 रुपीज की, और फिर ये आइसक्रीम 5 रुपीज की, विच इज इक्वल टू 35 रुपीज। सो ऑप्शन बी इज द करेक्ट ऑप्शन। सो अब हम आ चुके हैं अचीवर सेक्शन पर। सो अब क्वेश्चन नंबर 31, द गिवन पिक्टोग्राफ शोज द नंबर ऑफ हेयर क्लिप्स, 5 फ्रेंड्स हैव स्टडी द पिक्टोग्राफ केयरफुली एंड आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चंस। सो ईच क्लिप स्टैंड्स फॉर 6 हेयर क्लिप्स। सो प्रिया ने करे 30, एकता ने करे 12, रिया ने करे 18, पीहू ने करे 24 और पूजा ने भी 24 करे। नाउ व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन द नंबर ऑफ हेयर क्लिप्स प्रिया एंड पीहू हैव? सो प्रिया के पास है 30 और पीहू के पास है 24। सो 30 माइनस 24 इज इक्वल टू 6। सो ऑप्शन सी 6 इज द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 32, डिस्टेंस बिटवीन द बैंक एंड द मॉल इज ट्वाइस द डिस्टेंस बिटवीन अरुण्स होम एंड मॉल, फाइंड द डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय अरुण, ए फ्रॉम हिज होम टू बैंक एंड बैक होम, फ्रॉम मॉल टू बैंक एंड देन टू हिज होम। सो सबसे पहले कि मॉल बैंक से कितना दूर है, उसके बीच में कितना डिस्टेंस है, वो फाइंड करने के लिए हम 150 को डबल कर देंगे, 150 मल्टीप्लाइड बाय 2 विच इज इक्वल टू 300। अब ये हो गया 300 मीटर। नाउ फ्रॉम हिज होम टू बैंक एंड देन बैक होम, सो अब 150 प्लस 300 इज इक्वल टू 450, और वापस वो घर आए तो 450 मल्टीप्लाइड बाय 2 कर देंगे हम, विच इज इक्वल टू 900।
मीन्स यहाँ आया मतलब होम से बैंक, बैंक टू होम, उसने करा 900, सो ऑप्शन बी और ऑप्शन सी नहीं हो सकते। उसके बाद फ्रॉम मॉल टू बैंक एंड देन हिज होम, मॉल से बैंक 300 एंड देन बैक हिज होम 150 प्लस 300 450, मैंने आपको ये पहले भी यहाँ बताया है। अब हम इसे ऐड करेंगे 750, सो ऑप्शन ए भी नहीं होगा, सो ऑप्शन डी इज द करेक्ट ऑप्शन। ए का होगा 900 मीटर और बी का होगा 750 मीटर। क्वेश्चन नंबर 33, आइडेंटिफाई द फोर डिजिट नंबर। सो इसके कुछ हमें क्लूज, इसके कुछ हिंट हमें यहाँ दे रखे हैं, उनसे हमें फाइंड करना है। इट्स वन डिजिट नंबर, इट्स वन डिजिट, वन डिजिट इज स्मॉलेस्ट वन डिजिट ऑड नंबर। सो स्मॉलेस्ट वन डिजिट ऑड नंबर होता है वन। सो अब उसके वन डिजिट पे वन किस किस में नहीं है, ऑप्शन बी और ऑप्शन डी नहीं हो सकते। उसके हिंट नंबर टू, इट्स हंड्रेड डिजिट इज 96 डिवाइडेड बाय 12 विच इज इक्वल टू 8। अब इसकी हंड्रेड डिजिट पर 8 नहीं है, सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन। बाकी क्लूज, इट्स टेंथ डिजिट इज 4 टाइम्स इट्स वन डिजिट, टेंथ डिजिट क्या है। सो अब इसकी वन डिजिट क्या है, वन, वन को 4 टाइम्स करो 4, ये ठीक है। इट्स थाउजेंड डिजिट इज 2 मोर देन इट्स टेंथ डिजिट, टेंथ डिजिट है 4, 4 में 2 ऐड करो 6, ये। सो ऑप्शन ए इज द करेक्ट ऑप्शन। क्वेश्चन नंबर 34, शनाया बॉट 2 kg पोटैटोस, 1 kg रेडिश एंड 1/2 kg एप्पल। How much amount did she get back if she gave rupees 500 to the shopkeeper? So, यहाँ पर जो हमें दे रखा है प्राइस पर केजी, मतलब 1 kg का क्या प्राइस होगा। सो 2 kg पोटैटोज, पोटैटोज है 55 rupees के, 55 rupees को हम डबल कर देंगे, 55 multiplied by 2 which is equal to 110। सो पोटैटोज होंगे 110 के। उसके बाद 1 kg रेडिश, रेडिश है 65 की, तो 1 kg रेडिश भी 65 की होगी। उसके बाद 1/2 kg एप्पल, ध्यान रखना ये 1/2 kg होता है। सो अब एप्पल है 90 के, 90 को हम हाफ करेंगे, 90 divided by 2 विच इज इक्वल टू 45। सो ये एप्पल होंगे 45। अब हम ऐड करते हैं, फिर हम उसे 500 में से सब्सट्रैक्ट करेंगे। विच इज इक्वल टू 220। अब 500 माइनस 220 This is equal to 280. So option B is the correct option. Rupees 280. Question number 35. If it 5 rows is equal to 35 rows multiplied by this is equal to 21 and this multi plus this is equal to 11. Then find then this is equal to dash. अब हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है। सो अब एक रोज की वैल्यू फाइंड करने के लिए हम 35 divided by 5 कर देंगे, क्योंकि यहाँ 5 रोज है, विच इज इक्वल टू 7, मतलब रोज होंगे 7 के। अब 7 मल्टीप्लाइड बाय डैश इज इक्वल टू 21। सो 21 divided by 7 अगर हम करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा जो आएगा 3। सो दिस इज इक्वल टू 3। नाउ 3 हमें वैल्यू पता चल गई, 3 प्लस दिस इज इक्वल टू 11। अब हम 11 माइनस 3 करेंगे तो जो भी आंसर आएगा वो उसकी इसकी वैल्यू होगी। सो 11 माइनस 3 इज इक्वल टू 8। सो ऑप्शन बी 8 इज द राइट ऑप्शन।
सो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो यूजफुल लगे तो मेरे चैनल शिवी एडुस्टूडियो को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आपको मेरे नए वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। बाय।